हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो चलिए आज हम आपको लेकर आए हैं हमारे अमजरा वाटरफॉल। तो हमारे पीछे आप देख ही रहे होंगे कि हमारा जो अमजरा वाटरफॉल है, हम वहाँ उसके पास आ चुके हैं। और जो हमारे पीछे देख रहे हैं ये वाटरफॉल का जो झरने का पानी जो यहाँ से निकल आ रहा है। तो आपको न्यू वाटरफॉल दिखाते हैं हमारे अमजरा का। तो गाइस वीडियो पर बने रहें और चलिए आपको ले चलते हैं। तो वीडियो को करते हैं स्टार्ट। और गाइस ये देख सकते हैं वो सामने हमारा वाटरफॉल है, झरना, हमारा अमजरा वाटरफॉल। तो गाइस ले चलते हैं आप लोगों को और दिखाते हैं हमारा अमजरा घाटी का जो झरना है का जो दृश्य है, आप देख सकते हैं। और ये आप नज़ारा देख ही रहे होंगे कि यहाँ झरने के जो नीचे वाले हिस्से में हम खड़े हुए हैं और ऊपर झरना है। और ये जो सामने पहाड़ और जंगल, पेड़ पौधे सारे आप देख सकते हैं। ये जंगल ही जंगल है घना। और अभी हम लोग खड़े हुए हैं इधर। जल्द ही आपको ले चलते हैं हमारे वाटरफॉल जो जस्ट सामने का दृश्य है। तो ये देखिए, चलते हैं और आपको ले चलते हैं हमारे वाटरफॉल जो अमजरा वाटरफॉल है। तो ये देखिए, बहुत खूबसूरत दृश्य यहाँ देखने को मिल रहा है गाइस। और हम अभी जो हैं यहाँ नीचे की तरफ खड़े हुए हैं और आप देख सकते हैं चारों तरफ पहाड़ी पहाड़ और जंगल, घने पेड़ और हरे भरे पेड़ लगे हुए हैं। और यहाँ का तो कुछ कहना ही नहीं गाइस। जो दृश्य यहाँ का लग रहा है उसका तो जवाब ही नहीं है दोस्तों। और देख सकते हैं अभी झरने के नीचे आ चुके हैं और आप यहाँ का नज़ारा देख रहे हैं। और यहाँ काफ़ी भीड़ रहती है। वो देख सकते सामने कुछ लोग आ रहे हैं, कुछ जा रहे हैं देखने के लिए। और अभी हम झरने के नीचे खड़े हुए हैं और आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत दृश्य। और वो सामने देख सकते हैं हमारा वाटरफॉल का जो नज़ारा है, कितना खूबसूरत व्यू आ रहा है गाइस। तो वीडियो पर बने रहें और वीडियो पर नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। देख सकते हैं अभी हम वाटरफॉल के नीचे खड़े हुए हैं और यहाँ का आप दृश्य देख पा रहे होंगे। हमारा अमजरा वाटरफॉल का जो दृश्य है गाइस, चारों तरफ पत्थर, चट्टानें ही चट्टानें पड़ी हुई हैं। यहाँ पर पहाड़ी पहाड़ हैं और खूबसूरत व्यू। और गाइस देख सकते हैं ये जो वाटरफॉल से जल होकर आ रहा है तो कितना कंचन और शुद्ध जल आ रहा है, देख सकते हैं। ये देखिए, तो वीडियो पर बने रहें और जल्दी चलते हैं, आपको ले चलते हैं।
देख सकते हैं दोस्तों, चारों तरफ पेड़ ही पेड़, घना जंगल और पहाड़ी पहाड़ यहाँ नज़र आ रहे हैं और पत्थर ही पत्थर। और ये देखिए, हम अभी आधे रास्ते पर आ चुके हैं और साउंड आपको सुनाई दे रहा होगा हमारे वाटरफॉल झरने का। और चलते हैं, थोड़े ऊपर और जाना है। और देख सकते हैं यहाँ जो विशाल चट्टानें यहाँ पड़ी हुई हैं। और वो हमारा वाटरफॉल सामने, जल्दी आपको ले चलते हैं। और ये देखिए गाइस, अभी रास्ते पर ही हैं हम और धीरे धीरे यहाँ से पत्थरों पर पैर रख के वाटरफॉल की तरफ जा रहे हैं। देखिए गाइस, और यहाँ का दृश्य आप देख सकते हैं। कहीं पे जो है
तो गाइस देख सकते हैं हम अभी अमजरा वाटरफॉल के ऊपर आ चुके हैं। अभी तक तो नीचे से शूट कर रहे थे, अब ऊपर आ चुके हैं और देख सकते हैं यहाँ पहाड़ ही पहाड़ चारों तरफ नज़र आ रहे हैं और हरे भरे पेड़ ही पेड़। पूरा गाइस यहाँ का जंगली एरिया है और आप दृश्य देख रहे हैं और ये देख सकते हैं खूबसूरत व्यू और यहाँ का दृश्य। अभी हम वाटरफॉल के ऊपर खड़े हुए हैं और आप लोग आना चाहते हैं तो कहीं से भी आ सकते हैं, सागर से, बीना से, झांसी से, भोपाल से। सारे जो रूट हैं वो खुले हुए हैं और सागर से आना चाहते हैं तो 30 से 40 किलोमीटर की दूरी पर ये जो अमजरा धाम है। सागर से आए मालथौन और मालथौन से 10 किलोमीटर की दूरी पर जो अमजरा घाटी है वहाँ, और वहीं पर ये वाटरफॉल है अमजरा धाम। तो कहीं से भी आ सकते हैं गाइस, बाइक से, 4 व्हीलर से। और बहुत खूबसूरत व्यू पॉइंट है। झांसी से भी आ सकते हैं आप लोग और ललितपुर से भी आ सकते हैं और सारा 4 लाइन है, कहीं से भी आ सकते हैं। बहुत खूबसूरत व्यू आ रहा है यहाँ से गाइस। और ये बहुत खूबसूरत नज़ारा आप देख सकते हैं। और वीडियो पर नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लें ताकि सबसे पहले वीडियो आप तक पहुंचे। और गाइस बने रहें, बहुत कुछ दिखाना बाकी है आप लोगों को। और आप लोग देख सकते हैं अभी वाटरफॉल के ऊपर ही आ चुके हैं, अभी तक तो नीचे थे। और आप यहाँ का दृश्य देख सकते हैं कितना खूबसूरत।
तो गाइस देख सकते हैं आप लोग यहाँ का वाटरफॉल का दृश्य, बहुत खूबसूरत व्यू पॉइंट है गाइस, सेल्फी पॉइंट, और नज़ारा आप लोग देख ही रहे होंगे। तो गाइस बने रहें वीडियो पर, लास्ट तक वीडियो को ज़रूर देखें।
हैं? कहाँ से चलना? चलने को तो ऐसे चल।